होगी। बढ़ते जी आगे बात जरा इंडियन एयरफोर्स की भी आपके सामने रखते हैं। इंडियन एयरफोर्स ने बड़ी कार्रवाई की है और ये कार्रवाई उस वक्त की गई है जब पाकिस्तान की तरफ से एतराज भी किया गया था और उसके बाद अब ये खबर सामने आई है कि इंडियन एयरफोर्स ने अपने 3 बड़े ओहदेदारों को नौकरी से बरतरफ कर दिया है। भारत की तरफ से यानी इंडियन एयरफोर्स की तरफ से 3 इंडियन एयरफोर्स ऑफिसरों को मिस फायर मिसाइल जो हुआ था, यानी मिसाइल एक गलती से चला था और वो मिसाइल पाकिस्तान के एक इलाके के अंदर गिरा था, जिसके बाद मामला पेचीदा भी हुआ था। पाकिस्तान ने एहतजाज भी किया था और टेक्निकल मिसफायर के नाम पर उस वक्त उस बात रखी गई थी, लेकिन वजारत दिफा ने इस पूरे मामले पर तहकीकात की कि ब्रह्मोस मिसाइल एक्सीडेंट फायर कैसे हुआ जी 9 मार्च को। तो उसके बाद ये इंक्वायरी बिठाई गई और इंक्वायरी ने कोर्ट ऑफ इंक्वायरी ने बाज़ाब्ता तौर पर 3 अफसरों के खिलाफ ताज़ीबी कार्रवाई करने का हुक्म दिया। कहा कि स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स SOPs जो ब्रह्मोस मिसाइल के लिए थे उसे फॉलो नहीं किया गया, जिसके बाद यह हादसा हुआ है। और जो यहाँ से मिसाइल चला वो पाकिस्तान के एक इलाके में गिरा। लकीली वहाँ पर ज़्यादा कोई नुकसान नहीं हुआ, लेकिन इसकी जो प्राइमरी इंक्वायरी थी और सेकेंडरी इंक्वायरी थी उसके बाद अब वजारत दिफा ने बाज़ाब्ता तौर पर इंडियन एयरफोर्स के 3 जवानों को बरतरफ करने का हुक्म दे दिया है। अगरचे एयरफोर्स की तरफ से तीनों जवानों के बारे में, तीनों अफसरों के बारे में या तीनों लोगों के बारे में कोई भी इतला नहीं दी कि ये किस रैंक के अफसर है, कौन थे, लेकिन इतना जरूर लगाया जा रहा है अंदाजा कि एक ग्रुप कैप्टन है 3 में से जिनके बरतरफी के ऑर्डर्स जारी कर दिए गए थे। 9 मार्च को यह इंसिडेंट हुआ था और अगले दिन 11 मार्च को पाकिस्तान की तरफ से एहतजाज किया गया था और फिर उसके फौरन बाद SOPs की बात सामने आई थी और राजनाथ सिंह जो वजीर दिफा है उन्होंने इस बात की बाज़ाब्ता तौर पर तहकीक का हुक्म दिया था। और आपको ये भी बताते चले कि तहकीकात के बाद फिलहाल 3 लोगों को बरतरफ करने का हुक्म दे दिया है। पाकिस्तानी साइड में मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार जो डायरेक्टर जनरल ISPR है पाकिस्तान के अंदर, उन्होंने इस पूरे मामले पर यह एतराज़ दिया था कि 124 किलोमीटर एयर स्पेस ट्रैवल करके पाकिस्तान के इलाके के अंदर रॉकेट गिरा था, ब्रह्मोस मिसाइल गिरा था और एहतजाज भी किया था। लेकिन यह भी बड़ा सवाल है कि यहाँ से मिसाइल गिरा, पाकिस्तान को पता नहीं लगी, तो कितना अलर्ट सिस्टम वो अपनी जगह है, ये सारी चीज़ें अपनी जगह है। लेकिन फिलहाल भारत ने कार्रवाई करते हुए 3 सीनियर ऑफिसर्स को बरतरफ करने का हुक्म जारी कर दिया है। इसमें जो जानकारी अब आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रही है, 2 ग्रुप कैप्टन और 1 विंग कमांडर को बर्खास्त किया गया है और लापरवाही और गफलत बरतने के इल्ज़ाम में, जो पहले हमने आपको बताया कि SOPs की खिलाफ वर्जी हुई है जो ब्रह्मोस के लिए, इस मिसाइल के लिए खुसूसी तौर पर होते हैं। हालांकि पाकिस्तान की तरफ से मजीद इस पर अब रद्द-ए-अमल दोबारा नहीं आया, लेकिन पिछली बार जो एतराज़ था उसको दूर करते हुए भारत सरकार की तरफ से, वजारत दिफा की तरफ से कार्रवाई कर दी।